So hi guys, आझ के इज वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग को ये बता हूँगा कि दोस्तों आप लोग अपने feedback की profile पर song कैसे add कर सकते हो दोस्तों यहाँ पर मैंने song को add कर रखा दोस्तों आप लोग भी अपने Facebook की profile पर इस तरह से song कैसे add कर सकते हो जो कि दोस्तों देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है बहुत ही बढ़िया लगता है और आपकी profile को एक दम cool बनाता है दोस्तों अगर कोई भी बन्दा अगर आपकी profile पर पहली बार विजिट करता है और दोस्तों ये song वाला option देखता है तो दोस्तों वो आपसे जरूर पुछेगा भाई आपने इस song वाला option को यहाँ पर कैसे add किया हमें भी बता दो तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि दोस्तों आप अपनी Facebook की profile पर song वाला option कैसे add कर सकते हो वहाँ पर song वाला option कैसे ला सकते हो उसके लिए दोस्तों आपको करना कुछ इने दोस्तों बस इस वीडियो को पूरा end तक देखना है उससे पहले बता देता हूँ मेरा नाम सौरब है और आप देख रहे हैं सौरब गों टेक photos of stars music ठीक है simply दोस्तों आपको music के option पर click करना है दोस्तों यहाँ से मैं इस पर click कर लेता हूँ click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आपके सामने एक white blank page open जाएगा ठीक है अब आपको क्या करना है यहाँ पर कोने में आपको एक plus वाला icon मिलेगा simply दोस्तों आपको इस पर click करना है मैं यहाँ से इस पर click कर लेता हूँ click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत ही बढ़ियां बढ़ियां अलग-अलग song आ जाएंगे ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर जो भी song आपको पसंद आता है simply आप उस पर click कर सकते हो या फिर दोस्तों आप यहाँ पर search करके भी अपने मन पसंद song को ला सकते हो ठीक है उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपको जो भी song पसंद आता है simply आपको इस पर click करना है तो दोस्तों यहां से आप देख सकते हो मैंने यहां पर एक song पर click कर लिया click करने के बाद दोस्तों यहां से आपको एक बार back हो जाना है back होने के बाद दोस्तों दुबारा से आपको back होना है back होने के बाद दोस्तों दुबारा से आपको music के option पर click करना है ठीक है जब दोस्तों आप दुबारा से music वाले option पर click करोगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आपका song दिखने लगेगा ठीक है उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पर three dot मिल जाएगा simply आपको इस पर click करना है उस पर click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो option मिलता है सबसे पहला मिलता है pin to profile और दूसरा मिलता है delete song from profile ठीक है तो दोस्तों आपको पहले वाले option पर click करना है pin to profile के ठीक है तो दोस्तों यहाँ से मैं इस पर click कर द चाते हो या फिर दोस्तों यहां पर आप कोई दूसरा सॉंग एड़ करना चाते हो दोस्तों वो कैसे कर सकते हो simply दोस्तों आपको three dot पर click करना है और दोस्तों यहां पर एक option मिल जाएगा replace song ठीक है तो ये स्वांग यहां से आपका डिलिट हो जाएगा ठीक है तो I hope दोस्तों ये मेरी वीडियो पसंद आई हो अगर दोस्तों ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो एक छोड़ सा लाइक करिएगा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आये तो दोस्तों चैनल को सस्क्राइब क परना मत भूलिएगा